हेलो गाइस, मेरा नाम है निखिल शर्मा और आप देख रहे हैं मेरा चैनल जिसका नाम है मेरा ज्ञान आपके लिए। और मैं आपके लिए एक नई वीडियो लाया हूं जिसमें मैं इस मैकेनिकल कीबोर्ड जो एंड ई स्पोर्ट की तरफ से आता है इसका रिव्यू करूंगा। इसको चलाते मुझे 1 महीना हो गया है ऑलमोस्ट, और इसका जो मॉडल नंबर है वो है एंड ई स्पोर्ट MK3400V2। और बेसिकली एक बजट सेगमेंट का कीबोर्ड है। और इसमें जो स्विचेस यूज़ किए गए हैं वो ब्लू स्विचेस हैं। और ये चेरी MX की तरफ से तो नहीं आते हैं ये ब्लू स्विचेस, बट ये जो चाइनीज़ रेप्लिका होते हैं वो इसमें लगाए गए हैं। और ये ट्रू RGB कीबोर्ड नहीं है, बट इसमें जो बैकलाइट 6 कलर्स कीबोर्ड है ये। और इसके जो मोड्स हैं, जो लाइटिंग मोड्स है, वो बहुत ज़्यादा अच्छे हैं और बजट के हिसाब से बेहतर हैं। बाकी मैं आपको ये दिखा देता हूँ और इसके मोड्स क्या क्या हैं। 1 मिनट इसकी ब्राइटनेस कम करता हूँ। देखिए, ये फर्स्ट मोड है जिसमें मैं जो भी बटन क्लिक करूँगा वो लाइट करेगी। और सेकंड ये है, ये जो गेमिंग मोड है ये, इसमें जो बेसिकली अपन जो गेम्स कीज़ का यूज़ करते हैं वो ग्रो लाइट करेंगी। देन ये ऊपर रिमझिम वाला है। देन ओके, गलत रॉन्ग बटन दबा दी। देन ये वाला, ओके ये मेरा बताऊं तो मुझे नॉर्मली जो सिंपल वाला है, बिकॉज उसमें आँखों में कम स्ट्रेस होता है। इन लाइटिंग इफ़ेक्ट्स को देखने में ज़्यादा वो लगता है, टाइपिंग या फिर कुछ करने में मन कम लगता है, दैट्स वाई। और समझ में भी नहीं आता है, बहुत ज़्यादा बहकती हुई आँखें लगती हैं इसमें। दैन ये वाला, इसमें जो भी बटन अपन क्लिक करेंगे वहाँ से लाइट्स वेव की तरह जाएंगी, लाइक दिस। देन ये मोटा सांप ये बहुत अच्छा लगता है मुझे। ओके, और गाइस इसका जो ये वापस से वही आ गया है। और ये स्नेक लाइक, इसकी ब्राइटनेस कम करने पे ज़्यादा समझ में आता है। ये देखिए, ये ओके। अभी मैं आपको बता देता हूँ कि ये मुझे फेवरेट लगता है। इसमें 21 एंटी घोस्टिंग कीज़ का यूज़ किया गया है, जो गेमर्स के लिए बहुत अच्छी बात है, एंटी घोस्टिंग कीज़ का यूज़ करना। और इसके जो मोड्स चेंज होते हैं वो ये फंक्शन की प्लस INS की, इसको क्लिक करने से मोड्स इसके चेंज होते हैं। दैन जो ब्राइटनेस का लेवल अप या डाउन करने का है वो फंक्शन प्लस अप वाली की से 1 मिनट पहले इसका कुछ चेंज करता हूँ ये। ओके सो फंक्शन की प्लस अप की से इसका जो है ब्राइटनेस लेवल ज़्यादा होता है, और फंक्शन की प्लस डाउन की से इसका जो ब्राइटनेस लेवल है वो कम होता है। अच्छी ब्राइटनेस वाली लाइटनिंग इफ़ेक्ट्स है इसमें, जो लाइट्स की गई हैं वो अच्छी ब्राइट है। और बजट के हिसाब से बहुत बेहतर कीबोर्ड है गाइस। इसका जो कंपटीशन वाला जो मेरा फेवरेट एक्चुअल कीबोर्ड लेना था मुझे, वो कॉस्मिक बाइट CBG के 16 था, बट वो ऑलवेज़ आउट ऑफ स्टॉक रहता है, दैट्स वाई मुझे ये परचेस्ट करना पड़ा। बट ये बहुत ज़्यादा बेहतर है। उसके बाद ये मुझे अच्छा लगा था। और कैसी लगी आपको ये वीडियो कमेंट ज़रूर करना। और गाइस, आई एम अ न्यू यूट्यूबर, दैट्स सो मैं और ज़्यादा अच्छी क्वालिटी की वीडियोस आगे अपलोड करूँगा। ये जस्ट शुरुआत है अभी। अगर आपको वीडियो में कुछ भी कमी आई हो तो मुझे कमेंट करना, बट जितना मुझसे हुआ वो मैंने बेहतर किया अपना। सो थैंक यू गाइस।